हेलो जी नमस्ते। और आज मेरी दोस्त का बर्थडे, तो हम लोग लेके जा रहे थे किसके घर, और यहाँ पे हम लोग पहुँच गए उसके घर। उसको बाहर सरप्राइज, और वो बाहर खड़ी थी। हैप्पी बर्थडे शादी। फिर हम लोगों ने दिया उसको सरप्राइज, खूब सारे चॉकलेट्स दिए एंड उसको लगा नीचे क्या है। फिर हम लोगों ने केक दिखाया और वो बहुत खुश हुई केक देख के। फिर हम लोगों ने केक को सजाया, फिर हमने केक कटिंग की, एक साथ मिल दूसरे को खिलाया और फिर सब लोगों ने मस्ती की। फिर आंटी ने भी खाया। फिर हम लोगों ने कुछ स्नैक्स खाए। स्वाति तुम्हें कैसा लगा ये बर्थडे सरप्राइज? बहुत बहुत ज्यादा अच्छा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें और कमेंट भी करें। बाय गाइस।